फिर बजा देता हूँ 1 2 3 4 5 6 और यहाँ पर टोटल 108 108 शिव मंदिर शिवलिंग है यहाँ पर। जय भोलेनाथ और जय हनुमान माता पार्वती की जय। शिवेर लिंगगुलो दाम कत गो? तो दोस्तों फिर से स्वागत है आपका एक अनदर ब्यूटीफुल ब्लॉग में, और इस ब्लॉग में मैं आया हूँ एक्सप्लोर करने नवाबहाट 108 शिव मंदिर में। ये है नवाबहाट शिव मंदिर। ये जगह एग्जैक्टली बर्धमान में, बर्धमान और एग्जैक्टली यहाँ पर जो है बहरमपुर, दोनों के एकदम पास ही इस जगह है। और ये गेट के अंदर आने ही आपको देखेगा यहाँ पर एक बहुत ही खूबसूरत सा छोटा सा पार्किंग, और वहाँ पर एज यू कैन सी दैट इज शिव जी का कुछ मूर्ति है, बाद में दिखाएंगे। एंड दिस इज़ द मेन गेट। मेन गेट के अंदर ही जाते ही आपको यहाँ पर दिखेगा एक बहुत ही खूबसूरत सा माहौल। और यहाँ पर टोटल 108 शिव मंदिर शिवलिंग है यहाँ पर। ये देखो, ये है, शुरू हो गया पहला शिव मंदिर के अंदर, ये है पहला शिवलिंग। जय भोलेनाथ। ये है दूसरा, सेकेंड वन। ओके हम बोले जरा কত বছর আগে হয়েছে গো এটা? আপনার বলে 231 চলছে। 231 বছর, বাই গুডনেস। মানে আপনি ये 231 231 ইয়ার পুরানা ये মন্দির। এখানে প্রথম থেকে 108 খানা ছিল? 108 খানা না, 109টা আছে। 109টা আছে, মানে মন্দির মানে উদ্রাক্ষর যে জপ মালা হয় সেই জপমালার হিসেবে মন্দিরটা তৈরি করা। 109টা বললে? হ্যাঁ, ওই যে যেমন ওই বাইরে ওই যে গেট আছে, বাইরে একটা মন্দির আছে, দেখনে কে কোশিশ করতে হ্যাঁ ক্যা চিজ হ্যায়। বাট ইহাঁ কা জো ইনসাইড কা জো অ্যাম্বিয়েন্স বহুত হি খুবসুরত হ্যায়। চারো তরফ দেখো হরিয়ালি হরিয়ালি, আর ছোটা সা তালাব ভি ওয়াহাঁ পর আপকো দিখেগা। এন্ড লুক এট দ্য প্লেস, ইটস সো নাইস। দোনো তরফ চারো তরফ পেড় পৌধে লগা হুয়া হ্যায়। एंड यहाँ का सीमेंटिंग भी बहुत खूबसूरत है। और ये गोल गोल देख रहे हो, ये कोविड के लिए है, बिकॉज अभी मंदिर में भी बहुत रिस्ट्रिक्शंस है। जो भक्त लोग आते हैं सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करने के लिए, ये जस्ट लाइक सम रिस्ट्रिक्शन यहाँ पर लगा है यहाँ पर। तो ये चारों तरफ देखोगे मंदिर, 108 मंदिर तो बहुत होगा, बहुत 108। यहाँ पर भी देखो लाइन लगा कर मंदिर है, सीधा यहाँ पर मंदिर, इधर पर सीधा जाओगे मंदिर, ऑल दीज आर शिव मंदिर है। यहाँ पर एक दूसरा गेट है, गेट के उस पर क्या है, गेटर पेचने किया से? ये तो एक सौ आठ आचे, बाद एक टा आचे नोटा, नोटा। जहाँ उद्राक्षर माला, जहाँ एक टा लॉकेट है, इटा लॉकेट इटा माला। अमेजिंग अमेजिंग। तो दोस्तों सीन क्या है, अंदर है 108 और उधर है नहीं एक और, मीन्स टोटल 109। 109 है। अच्छा, এইটা হচ্ছে শিবরাত্রি মেলার সময় এই জায়গাটা মেলা হয়। আচ্ছা, এই জন্য এটা রাখা আছে। আচ্ছা, শিবরাত্রি কা জো মেলা মেলা লাগতে না, সবই শিব চতুর্দশী মে ইয়াহ পর পুরা মেলা বেঠতা হ্যায়। বহুত লোক ইয়াহ পর আতে হ্যায় না? বহুত লোক আতে হ্যায়। মানে এখানে সব থেকে মানে বেশি মেলা হয় ফার্স্ট। আচ্ছা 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 আচ্ছা, এক্স্যাক্টলি লোকেশন কি হাই জায়গা কা, লোকেশনটা একটু বলো না। এখানে লোকেশন বলতে গেলে এখানে দাম ধ্যান আছে। এটা তো বর্ধমান, এটা তো বর্ধমানের মধ্যে। হ্যাঁ, বর্ধমান, বর্ধমান আর হচ্ছিল ইয়ে বহরমপুরের মাঝখানে। না, একটু বড় চুলুস্কিলি তো বহরমপুর না, এখান থেকে বহরমপুর অনেকটা। আচ্ছা, এটা আপনার হচ্ছে পূর্ব বর্ধমান। পূর্ব বর্ধমান, আচ্ছা আচ্ছা। এটা আমরা অ্যাকচুয়ালি আছি কিন্তু বর্ধমান, অ্যাকচুয়ালি বর্ধমান হতে গেলে আমরা একটু বর্ধমানের বাইরে আছি কিন্তু এটা বর্ধমান। আচ্ছা, কলকাতা থেকে যদি কেউ আসতে চায় এখানে ট্রেনে করে আসতে পারে? হ্যাঁ হ্যাঁ। ট্রেনে করে আসলে কোথায় নামবে? বর্ধমান স্টেশনে। স্টেশনে নামলো, স্টেশনে নেমে টোটোকে বলাকে বললেই হবে যে আমি 108 মন্দির যাব। 108 মন্দিরে যাব, টোটোলাকে বর্ধমান স্টেশনে নামবে। আর যদি বাই রোড আসতে চায় বাসে করে? আপনার বাসে বলতে গেলে আপনার ওই সুরাই, যদি কলকাতা থেকে বাসে আসে তাহলে আমাদের এখানে বাস স্ট্যান্ড করেছে, এই বাস স্ট্যান্ডটা একদম ডিএসটি বাসে আপনার নামিয়ে দেবে বর্ধমান যাওয়ার যে কোনো বাসগুলো। হ্যাঁ হ্যাঁ, আচ্ছা নামিয়ে দেবে, বলবেন যে আমি 108 শিব মন্দির যাবো, ব্যাস ব্যাস। যে কোনো বাসওয়ালাকে বলে দিলি আপনাকে নামিয়ে দেবে। ফাইন ফাইন, গুড গুড গুড। সো গাইজ, ইয়ে বহুত খুবসুরত সে টুরিস্ট ডেস্টিনেশন। দেখো ইন্ডিয়া মে
कितना जगह है देखने के लिए। थाईलैंड में लोग जाते हैं मंदिर देखने के लिए, बट मेरा ख्याल ये है इंडिया से ज़्यादा तो मंदिर कहीं पर नहीं मिलेगा। बट इसका प्रचार प्रसार प्रसार टूरिज्म के लिए नहीं होता है। लुक एट द ब्यूटी, कितना खूबसूरत जगह है ना, कितना खूबसूरत जगह है। ये आपको लोकेशन फिर से, तो भाई तो बंगाली में बोला है, बांग्ला में बोला है, आपको थोड़ा सा हिंदी में मैं लोकेशन में समझा देता हूँ। अगर कोलकाता से आना चाहते हो, कोलकाता से आप आओगे स्ट्रेट फॉरवर्ड बर्धमान स्टेशन, ट्रेन पकड़ के कोलकाता से आ जाओ। बर्धमान का जो ट्रेन जाता है कहाँ से, शियालदा हावड़ा कहाँ से जाता है एग्जैक्टली मुझे भी पता नहीं है, तो अगर किसी को पता है तो नीचे कमेंट करके बोल दो। तो दिस इज़ द थिंग, तो आप बर्धमान स्टेशन में उतर कर आप सिंपली टोटो लेके आ जाओ। और आप अगर बाई रोड आना चाहते हो बस से भी आ सकते हो, आप धर्मतारा से आपको बस मिल जाएगा। यहाँ पर देखो, यहाँ पर एक तालाब भी है, तो बहुत ही एक शिव भक्त जो है उनके लिए तो बहुत ही खूबसूरत जगह है। यहाँ पर चारों तरफ शिवलिंग और शिवलिंग, देखो यहाँ पर भी एक शिवलिंग है। यहाँ पे हर टेम्पल में, हर मंदिर में पूजा होता है अलग से, हर शिवलिंग के ऊपर, हर शिवलिंग के ऊपर फूल दिया हुआ है, मीन्स पूजा हुआ है। आज ही फ्रेश फ्लावर है, बेल पत्ते हैं जो पूजा के लिए लगता है ज़रूरी है। बहुत ही खूबसूरत है, बहुत ही खूबसूरत है। और एक्चुअली इसका जो माहौल है ना बहुत ही स्पेशल। एंट्री फी है, एंट्री के लिए कोई पैसा नहीं लगता है, बट कार पार्किंग के लिए, जूता रखने के लिए कुछ पैसा लगता है। और कितना मैं बाहर जाते हुए आपको मैं दिखा दूंगा, बाहर जाते हुए आई विल शो यू दैट। पूरा एकदम रेड चार्ट वहाँ पर रखा हुआ है पार्किंग के लिए भी, और सब कुछ लेगी 108 मंदिर घूम घूम के देखना, ये भी बहुत टाइम कंज्यूमिंग है। बट अगर आप टाइम लेके आओगे, कुछ टाइम यहाँ पर स्पेंड करो फैमिली के साथ, दोस्तों के साथ, अगर शिव भक्त हो तो कोई बात नहीं, यू कैन एंजॉय द एनवायरमेंट। सो अच्छा लग रहा है, बहुत टाइम से मैं बाइक राइड कर रहा था तो थक भी चुका था। तो मुझे पता था यहाँ पर एक ऐसे ही शिव टेम्पल है, तो मैंने ब्रेक लिया 10-15 मिनट का। और 10-15 मिनट ब्रेक के लिए मंदिर में जब अंदर आया तो इतना बड़ा शिव जी का अरेंजमेंट है, ये मुझको पता नहीं था। फीलिंग सो गुड। और एक चीज़ है, अभी लॉकडाउन पीरियड में कहीं भी घूमने जाओ एकदम खाली खाली है, ज़्यादा कुछ नहीं है, एकदम खाली खाली है, एकदम खाली खाली है। अच्छा दादा, এখানে রোজ তো পূজো হয়, রোজ পূজো হয় না? মানে একজন পুরোহিত মিলে করে না, অনেকজন আছে? না, ওরা তিনজন আছে, তিন মানে দুটো ছেলের বাবা। মানে ওরা পূজো করে আর আমি পরিষ্কার করি, আমি এই যে পরিষ্কার করে এইমাত্র বালতি 108 খানা নটা মন্দির পরিষ্কার তো বিশাল খাটনির কাজ। আমাদের অভ্যাস হয়ে গেছে। আরে বাপ রে, আপনার নাম কি দাদা? আমার নাম শান্তি। শান্তি কি? পাল। শান্তি ভাই, আমিও পাল। শান্তি ভাই পাল পাল আমাদের তাহলে আমার এই যে নন্দীটা রয়েছে, এই নন্দী সোজা করে একটা শিবের সঙ্গে পার্বতী একজন আছে এর ভেতরে, তাই? হ্যাঁ, আর কোনোটাই নাই। বাহ, ভেরি গুড। হ্যাঁ, এবারে ওই জন্য ওই এই ঘরটার নাম দেওয়া হয়েছে হরগরি পার্বতী ঘর। আচ্ছা আচ্ছা, দেখলাম দেখলাম। আচ্ছা, ফাইন ফাইন। এখন তো লোকজন তো বোধ কম আসছে না এখন লকডাউনে? এখন লকডাউনটা কম আছে, আমরা সোমবারটা একটু বেশ ভালো ভিড় হয়, না আগে ভিড় হতো তো রবিবারে, রবিবারে রবিবারে প্রচুর ভিড় হতো, এখন রবিবারটা ভিড় হয় না। এই লকডাউনটা না গেলে ঠিকই না, সোমবারটা একটু ভালো। ঠিক ঠিক ঠিক। सो सुना आपने, ये जो शांति पाल भैया है इसने पूरा इन्फॉर्मेशन दे दिया। तीन पुरोहित मिलकर यहाँ का पूरा शूट करता है, वहाँ पर सॉरी शूट नहीं करते, पूजा करते हैं। पर ये भैया यहाँ पर क्या करते हैं, यहाँ पर नीट एंड क्लीन रखने के लिए ये काम करते हैं। और हर मंदिर बहुत ही साफ सुथरा है। लुक एट दिस, ऑल द टेम्पल्स, ऑल द प्रीमाइसेस आर वेरी नीट एंड क्लीन, एंड मेहनत का काम है। 109 अंदर है, 108 और बाहर है, एक टोटल 109 टेम्पल को मेंटेन रखना, क्लीन रखना, ये कोई आम बात तो नहीं है भाई। इट यू नीड सम यू नो ह्यूज क्या बोलो, जस्ट लाइक ये पैसे से भी ज़्यादा इच्छा चाहिए, भक्ति चाहिए। शिव भक्त के लिए जगह है। एक्चुअली मुझको लगता है बहुत, मुझको ऐसे मंदिर टेम्पल घूमना तो बहुत अच्छा लगता है। खास बात है द पॉजिटिव वाइब्रेशन। ये सब घंटा देखो, कल से घंटी बजाते बजाते थक चुका हूँ। चलो एक फ्री भी बजा देता हूँ, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11। ओके, बहुत सारे घंटी हैं। अगर आओगे वट एवर यू लाइक, जस्ट लाइक बजा दो, एक बजाओ, दो बजाओ, तीन बजाओ। ओके, तो
नाइस एक्सपीरियंस। तो ठीक है, पूरा एक चक्कर मैंने ऑलरेडी कंप्लीट कर चुका हूँ। तो सभी जगह पे मंदिर है, तो शिव जी हर जगह पे सेम होगा। बट द थिंग इज़ दैट एक बहुत ही खास जगह है। एक्चुअली क्यों खास जगह है, एक ही प्रमेस इसमें आपको मिल जाता है 108 प्लस 1। अच्छा, ये 9 वाला जो 109 नाइन्थ वाला जो टेंपल का स्टोरी आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। रुद्राक्ष हम लोग पहनते हैं ना, जो लोग रुद्राक्ष पहनते हैं, क्या कुट पड़ते हैं, 108 माला रहता है और एक लॉकेट रहता है नीचे, ठीक है। और लॉकेट है 9 नंबर का मंदिर। और ये है पार्किंग। ओके, आपको दिखाया था, देखो कार के लिए यहाँ पर रेड शर्ट भी दिया हुआ है। कार अगर रात पार्किंग के लिए, कार के लिए 20, मोटरसाइकिल के लिए 10, बस और लॉरी के लिए 100। ओके, और यहाँ पर एक बहुत ही एकदम सामने ये शिव जी, पार्वती जी और हनुमान जी। जय भोलेनाथ और जय हनुमान, माता पार्वती की जय। और सामने यहाँ पर भी एक सुंदर एक तालाब भी है, एक पॉन्ड भी है। ये देखो टूरिस्ट भी ऑलरेडी आ चुके हैं, टूरिस्ट आर कमिंग ओवर हियर। पर ये क्या गलती कर रहे हैं, समझ को समझ में नहीं आया। ओके, बुझते बढ़ने यार, क्योंकि जागो। तो ये था पूरा एंट्री, कोई कुछ नहीं है। ये भैया जिन्हें जो मिस्टेक किया है, पार्किंग को छोड़ के सीधा मंदिर के अंदर गाड़ी लेके जा रहा था। ये है जूता रखने का जगह, ये ड्रिंकिंग वाटर, ये है जूता रखने का जगह, 1 रुपये पर पेयर। तो मैं अपना जूता मैं ले लेता हूँ, लेट मी टेक माई शू। और मुझको देना पड़ेगा 1 रुपये, बट किसको दे यहाँ पर तो लोग कोई नहीं है। जूता रखने के लिए जो 1 रुपये किसको दूँ भैया, 1 रुपये किसको दूँ, आपको दूँ? अच्छा, यहाँ पर और पहन के पैसा नहीं देकर चला गया तो ओके थोड़ा सा रुक जाओ, ये थोड़ा सा पकड़ो ना, थैंक यू। ओके दोस्तों, एक काज करो, तुम्हें नाम की, तुम्हारा नाम है दिलीप। दिलीप की? दिलीप पाल। अरे दिलीप, আমিও পাল, এটা সবাই তোমার পাল নাকি, শান্তি পাল, দিলীপ পাল, আমি নাম বিশাল পাল, কি অবস্থা, আমিও পাল, আমিও পাল। তো দোস্ত, ये बहुत ही एक नो जस्ट लाइक नाइस है। तो क्यों नाइस है, मैं भी हूँ पाल और ये सब भी है पाल। ओके, मेरा ही सेम कास्ट का है, बट इट्स नाइस एक्सपीरियंस। तो एक्चुअली मेरा डेस्टिनेशन कुछ भी अलग था, एक छोटा सा टूर मैंने यहाँ पर कम किया। यहाँ पर कुछ खरीदने के लिए कुछ चीज़ है, क्या चीज़ है वो थोड़ा सा आपको मैं करीब के जाके दिखा दूँ। एक छोटा सा दुकान भी है यहाँ पर, क्या क्या मिलता दिखाता हूँ। रुद्राक्ष पाज ऑरिजिनल रुद्राक्ष एगुलो জানছি কেমন দাম, কেমন রুদ্রাক্ষের হিসাবে দাম, যেমন আমার কাছে 2 থেকে 6 পর্যন্ত আছে। 2 থেকে 6 আচ্ছা, দুইয়ের দাম কেমন? আচ্ছা, মালার দাম আলাদা আলাদা টাকা 160। আচ্ছা, এই শিবের লিঙ্গগুলোর দাম কত গো? ৩০, ৪০, ৫০, ৬০ ये सब শিবজি का রিলেটেড চিজ है। গুড, ये আঙ্গুটি का क्या चीज ফাংশন, আঙ্গুটির দাম কি আছে আঙ্গুটিগুলোর? ये देखो सब कुछ आपको मिलेगा। अगर आप यहाँ पर घूमने आ रहे हो, कुछ शॉपिंग टॉपिंग करना चाहते हो, वो भी आप कर सकते हो। दैट्स नाइस, दैट्स गुड। दोस्तों ये था पूरा शिव जी का आशीर्वाद लेकर मैं यहाँ से निकल रहा हूँ। तो होप सो यू एंजॉयड द छोटा सा ब्लॉग डेडिकेटेड टू शिव जी, पार्वती जी और हनुमान जी। सी यू, अगर वीडियो को अच्छा लगा तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो चैनल को। सी यू इन द नेक्स्ट एक्साइटिंग एपिसोड।